अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, तो कैसे हैं आप। आज की इस रेसिपी में हम आपके साथ सब्जियों का कोरमा शेयर करते हैं। तो आइए जानते हैं कि सब्जियों का कोरमा किस तरीके से बन सकता है। अज्जा: 1 अदद गाजर छोटी कटी हुई, आधी प्याली चने उबले हुए, 1 अदद आलू छोटा कटा हुआ, आधी प्याली फूल गोभी के फूल, 1 अदद प्याज बारीक कटी हुई, 1 अदद टमाटर चॉप किया हुआ, 2 खाने के चमचे पिसा हुआ नारियल, 6 अदद बादाम, 2 चाय के चमचे पिसा हुआ गरम मसाला, 4 जोए लहसुन, 1 इंच का टुकड़ा अदरक, 1/4 चाय का चमचा पानी और दही फेंटी हुई। मिर्च के दोनों की तादाद यकसा होनी चाहिए। 1 चाय का चमचा पिसी हुई लाल मिर्च, आधी चाय का चमचा पिसी हुई हल्दी, 1 डंडी दालचीनी, 2 अदद लौंगे, 3 अदद छोटी इलायचियाँ, 1 चाय का चमचा नमक, आप चाहें तो नमक हस्बे ज़रूरत ले सकते हैं, 1/4 प्याली तेल, सजाने के लिए हरा धनिया और क्रीम। अब चलते हैं तरकीब की तरफ। सबसे पहले ब्लेंडर में लहसुन, अदरक, बादाम, नारियल, गरम मसाला और दही यकजान कर लें। इसके बाद देगची में तेल गरम करके प्याज को सुनहरी कर लें। फिर टमाटर, लाल मिर्च, दालचीनी, हल्दी, लौंगे, इलायचियाँ और नमक डालकर इसे भूनें। इसके बाद इसमें पिसे हुए मसाले डालें और तेल ऊपर आने तक भूनते रहें। इसके बाद सब्जियां और चने शामिल कर दें। इसमें पानी मिलाकर सब्जियां गलने तक पकाएं। मज़ेदार कोरमा डिश में निकालकर पेश करें और इसे हरे धनिये और क्रीम से सजाकर पेश करें। सब्जियों का कोरमा तैयार है।